हेलो एवरीवन। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ फ्रेंड्स कि आप जैसे ही फेसबुक स्टोरी देखते हैं फ्रेंड्स, तो वहाँ पर आपको साउंड नहीं सुनाई दे रहा है, प्रॉब्लम शो हो रही है। जैसे ही फ्रेंड्स आप किसी भी फेसबुक स्टोरी पर क्लिक करते हैं तो वहाँ पर साउंड की आवाज़ ही आपको सुनने के लिए नहीं मिल रही है। तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे एंड कैसे सॉल्व करेंगे, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें एंड वीडियोस को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए आपको फर्स्ट में प्ले स्टोर एप्लीकेशन ओपन कर लेनी है। अब फ्रेंड्स, सर्च बार में आपको फेसबुक सर्च करना होगा। यहाँ से आपको फ्रेंड्स अपडेट का ऑप्शन मिल जाएगा। अपडेट पे क्लिक करके फेसबुक एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना है। यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद अब आपको फ्रेंड्स अपने फेसबुक एप्लीकेशन पर लॉन्ग प्रेस करना है। अब यहाँ पर आपको आई बटन शो होता है, आई बटन पर क्लिक करना होगा। जैसे आप आई बटन पर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, तो यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपको शो हो जाएगा। यहाँ से फ्रेंड्स एक ऑप्शन मिलेगा आपको स्टोरेज एंड कैच का, इस पर क्लिक करना है और यहाँ से ओनली आपको क्लियर कैच पे क्लिक कर देना है। यहाँ से क्लियर कैच करना होगा। अब यहाँ से फ्रेंड्स आपको बैक आना है। बैक आने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है, नोटिफिकेशन बार में देख सकते हैं यहाँ पर एरोप्लेन मोड या फ्लाइट मोड नेम से, तो इसे 1 या 2 मिनट्स के लिए ऑन करके ऑफ कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ से फ्रेंड्स से आपको एक बार चेक कर लेना है, डू नॉट डिस्टर्ब मोड होता है, डीएनडी मोड, ये अगर ऑन तो नहीं है। सो अगर ये ऑन होता है गलती से भी तो इसे आपको फ्रेंड्स ऑफ कर देना है। उसके बाद आपको अपने मोबाइल की यहाँ से वॉल्यूम चेक कर लेनी है फ्रेंड्स। वॉल्यूम को एक बार चेक करना होगा। उसके बाद आपको क्या करना है फ्रेंड्स, कुछ टाइम के लिए आपको वेट कर लेना होगा। ये प्रॉब्लम है आपकी फिक्स हो जाएगी। अगर फिर भी नहीं होती है फ्रेंड्स तो कुछ टाइम वेट करना है। ये फेसबुक की तरफ से ग्लिच या बग हो सकता है, तो ये 24 आवर्स के अंदर या 48 आवर्स के अंदर ऑटोमेटिकली ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। सो आई होप वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी है, सो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग इन दिस वीडियो।